एक कफ सिरप जिससे बच्चों की मौत तक हो गई। गलती एक बोतल की थी या पूरे सिस्टम की? 2024 के एंड में देश में एक ही कफ सिरप से कई बच्चों की मौत जोड़ी गई। टेस्ट में मिला टॉक्सिक केमिकल डाईथाइलिन ग्लाइकोल। ये वही केमिकल है जो कूलेंट और ब्रेक फ्लूइड में मिलता है। सोचो, जहाँ सिरप में मीठा होना चाहिए वहाँ जहर मिला। पर सवाल ये है कि क्वालिटी चेक कहाँ फेल हुआ? एक फैक्ट्री पे सिस्टम भरोसा करता है, पर जब सिस्टम ही सो जाए तो जिम्मेदारी किसकी? जब बच्चों की ज़िंदगी दांव पे हो तो सिर्फ एक कंपनी नहीं, पूरा सिस्टम जवाबदेही होता है। इंस्पेक्शन हो, टेस्टिंग हो या एक्सपोर्ट क्लियरेंस, हर स्टेप में सवाल उठाना चाहिए। सिस्टम पे सवाल करना कंट्री के अगेंस्ट नहीं होता। वही तो असली देशभक्ति है, जब हम लाइफ को रूल से ज़्यादा वैल्यू देते हैं। मैं हूँ एक स्टोरी टेलर और आप देख रहे हैं हिडन ट्रुथ शो।